सर्दी जुकाम के लिए ये बहुत ही अच्छा गुणकारी नुस्खा है, जिसका भाप लेते हैं हम। ये वाला जंगली एक फूल है और दूसरे नीम के पत्ते और तीसरा विक्स लगाते हैं। आज मेरे पास विक्स उपलब्ध नहीं था तो केसरी मरहम लगाया है। तो इस तरीके से कढ़ाई में आप उबाल के इसका भाप ले सकते हैं। इट्स वेरी गुड टू टेक अ स्टीम with this all ingredients for the cough and cold. Thank you.